हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मेरे पास एक प्रेस्टीज का इंडक्शन कुकटॉप रिपेयर होने के लिए आया है, जो कि डेड कंडीशन में। आप देख सकते हैं हमने ऑन किया और यहाँ पे कोई भी लाइट वाइट नहीं आ रही है। जैसे इसमें डिस्प्ले में 3 लाइन 4 लाइन आती हैं डिजिट में, वो ऐसी कोई भी लाइन नहीं आ रही है। आप देख सकते हैं फुली डेड है। अब कोई भी डेड इंडक्शन चूल्हा होता है तो दोस्तों उसमें यही नहीं है कि उसमें कोई सप्लाई ही ख़राब हो या कोई फ्यूज़ उड़ रहा हो। उसमें बहुत कुछ हो सकता है। हर हर एक चीज़ ख़राब होने का एक रीज़न होता है।